मध्य प्रदेश में खांसी की दवा लेने की वजह से 11 बच्चों की मौत वाक़ा हो गई। A cough syrup. Coldreef cough syrup. Coming in breaking, the health ministry sources say that the cough syrup Coldreef tested to have beyond permissible levels of DEG by the Tamil Nadu FDA. ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, तो मेहरबानी करके इस वीडियो को पूरा देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करें और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें। दरअसल मामला कुछ यूँ है कि तमिलनाडु की एक फार्मास्यूटिकल कंपनी ने एक खांसी की दवा बनाई है जिसमें डाइथिलिन ग्लाइकॉल की मिकदार 48% पाई गई, जबकि ये मिकदार सिर्फ और सिर्फ 0.1% इस दवाई में होती है। तो इसी केमिकल की वजह से इन बच्चों के गुर्दे फेल हो गए और बाद में उनकी मौत वाक़ा हो गई। अब मध्य प्रदेश पुलिस ने उस डॉक्टर को भी गिरफ्तार कर लिया जिसने ये प्रिस्क्रिप्शन लिखी थी और इस तमिलनाडु बेस्ड फार्मास्यूटिकल कंपनी के खिलाफ भी FIR दर्ज की है और उम्मीद है इन दोनों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। और साथ ही साथ सेंट्रल गवर्नमेंट ने यह हुक्म जारी किया है कि जहां कहीं भी ये दवाई पाई जाएगी इसको जल्दी से जल्द जब्त किया जाए। मध्य प्रदेश में भी जिन दुकानों पे भी ये दवाई पाई गई उसको वहां से सीज कर लिया गया और उसको वहां से हटाया गया। लेकिन फिर भी सेंट्रल ने ये हुक्म जारी किया है सारे स्टेटस अलर्ट पे रहें और जहां कहीं भी ये दवाई पाई जाएगी इसको जल्दी से जल्द जब्त किया जाना चाहिए। और साथ ही साथ वालिदैन से भी ये गुजारिश की जाती है कि अगर आपके बच्चों को भी कोई ऐसी शिकायत है पहले किसी अच्छे डॉक्टर को कंसल्ट करें और उसके बाद ही दवाई का इस्तेमाल करें। देखिए, जिस तरह की भी रिपोर्ट्स आई हैं अभी ये MP और राजस्थान में जो बच्चों की डेथ हुई है, एक तो ज़्यादातर बच्चे जो हैं 2 से 5 साल के बीच के हैं और ऐसा देखा जा रहा है कि कोई कफ सिरप पीने की वजह से इनकी डेथ हुई है। और ये जब कफ सिरप के बारे में और ज़्यादा डिटेल में जब जाना गया और उसकी स्टडी की गई तो एक पर्टिकुलर कंपनी है जिसके कफ सिरप जिसमें डेक्सट्रोमेथॉर्फन ब्रोमाइड करके एक सॉल्ट है, उसकी वजह से ये वाला कफ सिरप है जो इम्प्लिकेट हो रहा है। अब ये नहीं कि अभी क्योंकि ये सब चीज़ें मैटर जांच में हैं, तो अभी ये कहना मुश्किल है कि ये कारण क्या है इसका, कि या तो ये इसकी ओवरडोज हुई बच्चों को, उसकी वजह से प्रॉब्लम हुई है, या बच्चों ने बिना किसी मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन के बच्चों ने पिया है, उनके माँ बाप ने पिलाया है और उसमें फिर वही बात है कि उसमें ओवरडोज हुई है, उसके कॉम्प्लिकेशन की वजह से हुआ है।